अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आसिफ और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल टेक्वालिसरकार। हमेशा की तरह नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूं गाइस। जैसे कि आप लोग जानते हैं, हम हमेशा आप लोगों के लिए न्यू अपडेट की वीडियो लाते रहते हैं। सेम प्रोसेस आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है गाइस। आज की वीडियो जिस टॉपिक से हम बनाने वाले हैं वो दोस्तों रिंगटोन के हवाले से। दोस्तों अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि आपके फ्रेंड्स या आपने यूट्यूब पर अक्सर देखा होगा कि या किसी दोस्त के मोबाइल या आईफोन में जैसे अक्सर होता है कि आपके नाम की रिंगटोन बजती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि कोई फीमेल लड़की होती है, वो कहती है कि मिस्टर आगे जो भी आपका नाम है, जैसे कि मेरा नाम है मिस्टर, जैसे कि वो कहता है कि मिस्टर आसिफ पिक अप द फोन या मिस्टर आसिफ प्लीज़ कॉल उठाएं। उर्दू में भी कर सकते हैं, किसी लैंग्वेज में भी आप कर सकते हैं दोस्तों, इजीली आप उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये किस तरह हम कर सकते हैं, किस तरह अपने नाम का जो रिंगटोन है वो लगा सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो दोस्तों आपने वीडियो स्किप नहीं करनी है, वीडियो लास्ट तक देखनी है, अदरवाइज आप लोगों को किसी चीज़ की समझ नहीं आएगी। तो चलिए दोस्तों मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं और आप लोगों को समझाते हैं। जी तो गाइस, हम सिंपली यहाँ पर अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ गए हैं। तो दोस्तों अब करना क्या है, आप लोगों को सिंपली एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप इजीली वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसका यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले आप लोगों के पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, इस तरह लोगो होगा, माय नेम रिंगटोन आप इसके नाम से होगा। दोस्तों आपने सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग लेगा, यहाँ पर एड्स भी आएंगे। सबसे पहले अलाउ मांगेगा, आपने उसको अलाउ कर देना है। दोस्तों यहाँ पर एड्स आएंगे तो आपने इसको स्किप कर देना है यहाँ से। तो यहाँ पर इस एड्स को हम सिंपली यहाँ पर स्किप कर देते हैं। दोस्तों स्किप करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपने क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर किसी चीज़ को भी आपने छेड़छूड़ नहीं करना। दोस्तों यहाँ पर जितने भी हैं ये सब एड्स हैं, आपने इसको नहीं करना। दोस्तों यहाँ पर आपके सामने लैंग्वेज भी है, लैंग्वेज जो है हमारी ऑलरेडी वो इंग्लिश में होगी, तो हमने साफ ज़ाहिर इंग्लिश में करनी है। अगर आप उर्दू में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कुछ भी यहाँ से सर्च करके उस कर सकते हैं। सिंपली हम बैक आते हैं। तो दोस्तों उसके बाद आपने जाना है यहाँ पर माई रिंगटोन पे आपने क्लिक कर देना है। जब आप माई रिंगटोन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर नीचे प्लस का आइकन है, यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है। तो दोस्तों सबसे ऊपर आप लोगों के नज़र आ रहा है प्रीफिक्स। दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हेलो, मिस्टर, डॉक्टर, जो भी आप हैं, जिसको भी आप पसंद करना चाहते हैं कि हमें फीमेल जो है इस नाम से पुकारे, तो आपने सिंपली इस तरह कर देना है। जैसे कि यहाँ पर अभी हेलो है तो यहाँ पर मैं मिस्टर पे क्लिक कर देता हूँ। और अब क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पर नेम, अब आपने यहाँ पर सिंपली नेम लिखना है। जैसे कि आप कुछ भी नाम लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर जैसे कि अपना नाम लिख लेता हूँ गाइस, यहाँ पर आप लोगों को समझाने के लिए। दोस्तों यहाँ पर अपना नाम मैंने यहाँ पर सिंपली लिख लिया। यहाँ पर जैसे कि मैं अपना नाम लिख लेता हूँ गाइस, यहाँ पर उसके नीचे आप लोगों को नजर आ रहा है पोस्ट फिक्स, यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है। अब आप ये देखिए बहुत सारे ऑप्शंस आप लोगों के सामने आ जाते हैं। प्लीज़ आंसर द पिक, योर फोन इज रिंगटोन, प्लीज़ आंसर। यहाँ पर आप किसी पे भी कर सकते हैं, आपको किस चीज़ पर रिप्लाई चाहिए, किस तरह की चाहिए, आप यहाँ पर सब इसको अच्छे से सजेशन कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर फर्स्ट वाले पे कर देता हूँ, प्लीज़ आंसर। और यहाँ पर आपने क्या करना है, इसका जो वॉल्यूम है आपने फुल कर देना है और वॉइस पे नीचे आ जाना है। आपने यहाँ पर अगर फीमेल पे करना चाहते हैं तो फीमेल पे कर सकते हैं, अगर मेल पे करना चाहते हो तो मेल पे करते हैं। यहाँ पर मैं जस्ट फीमेल पे करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर म्यूज़िक है दोस्तों, यहाँ पर म्यूज़िक है, इसको आपने ऐसे ही रहने देना है, नॉन पे कर देना है दोस्तों। अब जैसे कि यहाँ पर हमने लिख रहे हैं, आप वीडियो को थोड़ा सा प्ले करके देख लेते हैं कि हमारी वीडियो जो है वो किस तरह। Mr. Asif Khan, please answer the phone. ये देखिए दोस्तों हमारी वीडियो जो है वो कुछ इस तरह की बन गई है। तो दोस्तों बहुत ही अमेजिंग वीडियो बन गई। दोस्तों यहाँ पर सबसे मेन चीज़ यहाँ पर जैसे कि आप लोगों को नजर आ रहा है, तो दोस्तों रिपीटिशन। दोस्तों यहाँ पर आपने वंस पे क्लिक कर देना, यहाँ पर तो यहाँ पर ट्वेंस लिखा हुआ है और थ्रिस लिखा हुआ है। दोस्तों आई थिंक इन्होंने पता नहीं कैसे लिखा हुआ है, मुझे भी पढ़ना सही तरह नहीं आ रहा, पर आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि वो 3 बार दोहराएं मिस्टर आसिफ पिक अप द फोन, तो आपने लास्ट पे कर देना है। अगर 2 पे करना है तो 2 पे कर सकते हैं। और अगर आप इस वीडियो को सेव करना चाहते हैं इस ऑडियो को, यहाँ पर आपको डाउनलोडिंग का ऑप्शन है, यहाँ पर सिंपली आपने ओके पे क्लिक करके सेव टू फाइल कर देना है।